नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको बलगम वाली खांसी से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू उपायों के बारे में बताएंगे। मौसम में बदलाव आते ही और सर्दी का मौसम आते ही लोग बीमार पड़ने शुरू हो जाते हैं। इसके कई कारण होते हैं, जैसे कि ठंड लगना, खांसी, जुकाम, गले का इन्फेक्शन होना आदि। इन दिनों में इन्फेक्शन होने से और ठंड से खांसी लगातार बनी रहती है, जिसके कारण छाती में बलगम जमा हो जाता है। हालांकि इससे कोई खतरा नहीं होता है, लेकिन यह सामान्य जीवन को असहज बना देता है। बलगम वाली खांसी का अगर समय से इलाज नहीं किया जाए, तो यह अन्य बीमारियों का कारण भी बन सकती है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इस समस्या से निपटने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज देख पाएं और उनसे फायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक जरूर देखेगा। बलगम वाली खांसी होने पर आप नींबू की चाय में शहद मिलाकर पीजिए, या तो आप नींबू की चाय खरीद भी सकते हैं, या थोड़े गुनगुने पानी में 2 टीस्पून नींबू का रस मिलाकर इसे बना भी सकते हैं। नींबू के रस में मौजूद एसिडिटी बलगम को ढीला करके इससे आराम दिलाती है। इस मिश्रण में शहद मिलाने से गले को भी बहुत आराम मिलता है। तुलसी प्राकृतिक गुणों की खान होती है और ये आसानी से उपलब्ध भी हो जाती है। तुलसी के पत्तों का रस निकालकर शहद में मिलाकर इसका मिश्रण बना लीजिए। अब इस मिश्रण को उंगली से दिन में 5 से बार चाटिए। ऐसा करने से गले की बलगम वाली खांसी में बहुत ही आराम मिलता है। काली मिर्च और देसी घी भी बलगम वाली खांसी के लिए रामबाण इलाज होता है। इसके लिए 1 चम्मच देसी घी में 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर मिला लीजिए और अब इस मिश्रण को हल्के आंच पर गर्म कर लीजिए। जब घी अच्छे से पक जाए तो दिन में कम से कम 3 बार इसका सेवन कीजिए। इसका सेवन करने से सारा बलगम निकल जाता है और खांसी भी ठीक हो जाती है। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जो बलगम को सहज करके गले से नीचे उतार देता है और जो मल के रास्ते से बाहर निकल जाता है। इसके लिए अदरक को छीलकर उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए। अब इन टुकड़ों को हल्के आंच पर पका लीजिए। अब इन टुकड़ों को 1 कटोरी शहद में डुबो दीजिए। अब इन टुकड़ों को दिन में 4 से 5 बार चूसिए। ऐसा करने से सारा बलगम निकलकर खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।